ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات علیہ اور اس کے جو اسماء حسنہ سے متعلق پچھلے تین سال سے جو دروس چل رہے ہیں، اس میں ہم نے اللہ رب العالمین کی اسماء حسنہ اور بہت سارے صفات سے متعلق دروس دیے ہیں. میں نے ایک بات تقریباً دروس میں بتلا چکا ہوں کہ جو اللہ سبحانہ وتعالی کا اسم ہے، جو بھی کتاب و سنت سے ثابت ہے، منصوص ہے، تو اس نام میں جو معنی ہے اس سے رب العالمین متصف ہے، یعنی وہ اللہ کی صفت بھی ہے. بات واضح ہو رہی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو بھی اسم ہے کتاب و سنت میں، اللہ رب العالمین کے لیے جو بھی نام ثابت ہے، تو اس نام میں جو معنی ہوتا ہے، مان لیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک اسم ہے الوارث، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک اسم ہے العزیز. جب اللہ رب العالمین کا یہ نام ہے تو اس نام میں معنی ہوگا، اس معنی سے بھی رب العالمین متصف ہے. ایسا نہیں ہے نا ہم کسی شخص کے لیے کوئی نام رکھتے ہیں ضروری نہیں کہ اس وہ معنی بھی اس کی شخصیت میں ہو، ضروری نہیں ہے نا. رب العالمین کا معاملہ ایسا نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو بھی نام ہے اس معنی سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ متصف ہے، وہ اللہ کی صفت بھی ہے. لیکن بطور اسم کے کوئی نام اللہ کے لیے کتاب و سنت میں ثابت نہیں ہے، کوئی صفت اللہ کے لیے ثابت ہے، تو اس صفت سے اللہ کا نام نہیں بنائیں گے، ایسا الٹا. جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر رات آخری وقت میں آسمانی دنیا پر نازل ہوتا ہے، تو نزول اللہ رب العالمین کی صفات میں سے ہے، کما یلیق لشانہ. لیکن کیا اس صفت کو رکھ کر کے اللہ کا نام بنائیں گے نازل، اور پھر عبد النازل کسی کا نام رکھیں گے؟ اللہ کے اسماء حسنہ میں سے نازل بھی ہیں؟ نہیں. الرحیم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ہے، ہم یہ کہیں گے کہ الرحمہ اللہ کی صفت ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کو رکھ کر کے اور اللہ رب العالمین سے متعلق، جیسے ہمیں کتاب و سنت میں یہ خبر ملتی ہے کہ وجاء ربک والملک صفا صفا، اس سے اللہ تعالیٰ کا نام رکھ دیں کہ الجائی، نہیں رکھیں گے. صفت سے اللہ کا اسم ایسا نہیں بنایا جاتا. نام ہے تو اس سے اللہ کی صفت خود بخود بنتی ہے، خود اس سے اللہ رب العالمین متصف ہے. تو آج کے اس درس میں اللہ رب العالمین کا ایک عظیم نام البر، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ہے، لیکن اس میں جو معنی ہے اس سے متصف ہے رب العالمین. یوں یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات ذاتیہ میں سے بھی ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام ہے، اللہ تعالیٰ ازل سے اس سے متصف ہے، اور اللہ تعالیٰ کی صفات فعلیہ میں سے بھی ہے کہ اس کا جو معنی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے، ایک تو ازل سے متصف ہے، اور جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مشیت ہو اس کا اظہار فرماتا ہے رب العالمین. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک عظیم نام ہے البر، کتاب و سنت سے ثابت ہے. عربی زبان میں البر جو کہتے ہیں، آپ اس کا معنی جان لیں، یعنی عربی زبان میں البر کہتے ہیں با کے فتح کے ساتھ اور را مشدد ہے، اس کے معنی آتے ہیں الاتساع فی الخیر یا الاتساع فی الاحسان والزیادۃ فی فعل الخیر. اس کے اندر جو ہے ایک طرح کا وسعت کا معنی آتا ہے، پھیلاؤ کا معنی آتا ہے. خشکی کو عربی زبان میں البر کہتے ہیں، ایک بڑا حصہ ہے جو ہماری زمین ہے، زمین کا جو خشکی والا جو حصہ ہے، ایک چوتھائی حصہ ہے. ظہر الفساد فی البر والبحر، تو البر کے یہ معنی ہوتے ہیں. تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب ہم البر کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ العطوف علی عبادہ یا اللطیف بعبادہ، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات جو بندے کی جو ضرورت ہے، بندے کے ساتھ فی الحال جو معاملہ کرنا ہے وہ معاملہ اس کے ساتھ کیا جائے.
एक बंदे के अंदर जो है मतलब जो है खड़े रहने की ताकत नहीं है, तो फिर उसके साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन वो मामलात नहीं करता है जो खड़े रहने वाले के साथ होना चाहिए, बल्कि बैठने के सिलसिले में जो बातें होती हैं उसी का मुकल्लफ करके रखता है रब्बुल आलमीन उसको। एक बंदे को जो जो जिस चीज़ की हाजत होती है उससे कुछ ज़ायद चीज़ देना, उसके लिए आसानी पैदा करना। मान लीजिए कि कोई भी शख्स नहीं चाहता है कि मैं अपनी फैमिली से जुदा रहूं, अल्लाह सुबहान व तआला ऐसे हालात उसके लिए दुरुस्त कर देता है कि जो है वो अपनी फैमिली के करीब रह सकता है। ये गोया कि एक अल्लाह सुबहान व तआला जो है यानी वल मुहसिन इलैहिम, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों के हक़ में मुहसिन है। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र, इस माने में अल्लाह रब्बुल आलमीन अलबर है कि अल्लाह ताला आसानी ही चाहता है। अल्लाह सुबहान व तआला के दीन में अल्लाह ताला के का जो मामला बंदों के साथ होता है उसमें तंगी वाला मामला नहीं है। क्यों? अल्लाह रब्बुल आलमीन अलबर है, अल इत्तिसाह फिल एहसान। अल्लाह सुबहान व तआला का एक अजीम नाम, चूँकि अल्लाह ताला के नाम हमको नहीं मालूम रहते हैं तो मोहब्बत भी कमी रहती है। एक शख्स से जितनी हमारी मोहब्बत बढ़ती है, क्यों? उससे मुतालिक हमें ज़्यादा मालूम रहते हैं, ज़्यादा तारुफ़ रहता है। एक बंदे से मुतालिक हमें मालूम रहता है कि उसके पास इल्म है, वो सखी है, वो हमदर्द है, वो जो है लोगों का भी खा है, वो जुल्म नहीं करता है, लोगों की फितरी तो पर मोहब्बत रहती है। लेकिन देखिए, लोगों का महवर बंदों के तक रह जाता है, अपने खालिक से मुतालिक नहीं जानकारी होती है। जितने अपने खालिक से मुतालिक जानकारी होगी अल्लाह से उतनी ज़्यादा मोहब्बत बढ़ेगी उसको। तो अल्लाह सुबहान व तआला यानी अलबर है। कुरान मजीद में बतौर इस्म के अल्लाह सुबहान व तआला का ये नाम एक ही मकाम पर आया है। अलबत्ता अहादीस मुबारक में बतौर इस्म के नहीं बल्कि बतौर फ़ेल के रब्बुल आलमीन के लिए ये चीज़ आई है। मैं आगे बताऊँगा आपको। बतौर इस्म के कुरान मजीद में सिर्फ़ एक ही मकाम पर सूरत तूर अल्लाह सुबहान व तआला ने अहले जन्नत, अल्लाहुम्म जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला ने अहले जन्नत के सिलसिले में बयान फरमाया कि जब वो जन्नती लोग जन्नत में होंगे तो उनका आपसी जो हवार होता है, गुफ्तगू जो उनकी होगी कि आपकी कौन सी नेकियां थी जो जो आपको जन्नत लेके आई बिज़्निल्लाहि ताला, तो उसमें से कुछ कहेंगे कि जो हम जब दुनिया में थे इन्ना कुन्ना यानी फ़ी अहलिना मुशफिकीन, इन्ना कुन्ना मिन क़ब्ल फ़ी अहलिना मुशफिकीन। ये एक छोटी नेकी नहीं है और ये एक क्या बोलते हैं उसको, अदना सी और एक सुखेड़ी हुई नेकी नहीं है, बहुत फैली हुई नेकी है कि हम अल्लाह सुबहान व तआला के लिए अपने बीवी बच्चों के सिलसिले में यानी मुख्तलिफ तौर पर खौफ खाया करते थे और नेकियों के जो मुख्तलिफ रास्ते होते थे सब अपनाते थे, गुनाहों के जो मतलब कई एक ज़राए होते थे सबसे बचते थे। गोया के एक वसी माने में इनके अंदर ये नेकियों का एक मजहर था। अल्लाह सुबहान व तआला से दुआ भी क्या करते थे कि अल्लाह ताला हमें अज़ाब जहन्नम से बचाए, सब कुछ। इन्ना कुन्ना मिन क़ब्ल नदऊ इन्नहु हुवल बर्रुर रहीम, कि अल्लाह सुबहान व तआला से हम जब दुनिया में थे तो हम दुआ करते थे कि अल्लाह ताला हमें हमारे अहल वयाल को, हमारे बच्चों को, हमारी बीवी को, हमारे अपने ख़ानदान को अल्लाह बचाए रखे, और हम उसके लिए नेकियां क्या करते थे और एक दूसरे को अमर बिलमारूफ व नहीं अनिल मुनकर का फरीज़ा अंजाम दिया करते थे। तब जा कर के अल्लाह ताला ने हमें बचाया और हमें महफूज रखा। क्यों? इन्नहु हुवल बर्र, अल्लाह सुबहान व तआला अलबर्र है, यानी हमारी देखिए छोटी मोटी नेकियों के बिना पर अल्लाह ताला ने हमारी कदर की, हमारी नेकियों को कबूल फरमाया। और देखिए एक बीवी का दर्जा कहाँ होगा, शोहर का दर्जा कहाँ होगा, बच्चे कहाँ होंगे, लेकिन सबको वल्लज़ीन आमनु वत्तबअतहुम दुर्रियतुहुम बीईमान अलहक़ना बिहिम दुर्रियतहुम वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम मिन शै, यानी अलहक़ना बिहिम दुर्रियतहुम, अल्लाह सुबहान व तआला बच्चों को उनके माँ बाप के साथ जोड़ के रखेगा, क्योंकि अलबर है अल्लाह रब्बुल आलमीन। अल इत्तिसाअ फिल एहसान, अल्लाह कसरत एहसान ज़्यादा अता करेगा रब्बुल आलमीन उनको, जितना उन्होंने किया होगा, जितनी उनकी उम्मीद होगी, जितना उनका तसव्वुर होगा उससे कहीं ज़्यादा। ये अल्लाह सुबहान व तआला अलबर है। अर्रहीम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रहम किया उन पर खुसूसी तौर पर कि उन्हें अजाब नहीं दिया रब्बुल आलमीन ने। और अलबर है, जितनी उनकी उनकी उनका उनका तसव्वुर था या जितना उनका हक था उससे कहीं ज़्यादा दिया अल्लाह सुबहान व तआला ने उनको। अलबर है अल्लाह रब्बुल आलमीन। अब देखिए ये हदीस मुबारक में इन आयत करीमा में ये नाम है। इस आयत करीमा की तफसीर में हाफिज़ इब्न जरीर अत्तबरी रहमतुल्लाह कहते हैं कि यानी अल अतूफ़ बिइबादिही अल्लतीफ़ बिइबादिही, जैसे कि इब्न असीर अल जज़री ने जामिल उसूल में लिखा रहमतुल्लाह, कि अल्लाह सुबहान व तआला अपने बंदे से मुतालिक बहुत ही नरमी का सलूक करने वाला,
بہت ہی آسانی کا سلوک کرنے والا. دیکھیے ہم آج کے اس دور میں دیکھتے ہیں نسأل اللہ السلامہ, لوگ یعنی واٹس اپ پر اور اسٹیٹس وغیرہ پر جو اپنے سلسلے میں لکھتے ہوں یا عمومی طور پر لکھتے ہوں نہیں پتا ہے, لیکن یعنی عجیب عجیب طرح کے لکھتے ہیں کہ جو ہے میں کافی تنگی پہ ہوں, کافی پریشانی میں ہوں, یا جو ہے میرے ساتھ کیا معاملات درپیش ہیں, میں گھرا ہوا ہوں, یہ سب. نسأل اللہ السلامہ, یعنی آدمی کو کچھ ہونا ہی نہیں ہے, نہیں کچھ بھی دھکا نہیں لگنا ہے, یہ جنت نہیں ہے نا ہماری. اس کے باوجود بھی دیکھنا چاہیے کہ اس دنیا کے اندر بھی جہاں تنگیاں ہی تنگیاں ہوتی ہیں, اس کے باوجود بھی تنگی کتنی ہے بنسبت آسانیوں کی, بنسبت رحمتوں کی, بنسبت برکتوں کی, بنسبت کشادگی کے. اللہ رب العالمین البر ہے اور اپنے اندر عموم ہے, وہ مسلمانوں کے لیے نہیں غیر مسلمین کے لیے بھی البر ہے رب العالمین, ایک مسلمان کے لیے بدرجہ اولا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ البرحم, بندے کو دیکھنا چاہیے کہ میری زندگی میں کشادگی ہی کشادگی ہے. ہاں ایک آدھ دن ایک آدھ مسئلہ ایسا ہوتا ہے اور جو خوشیوں کے مقابلے میں اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی ہے, لیکن دیکھیے آدمی ذہنی طور پر ہمیشہ یہی سوچتے رہتا ہے کہ میں تنگی میں ہوں. جب دو لقمے ملتے ہیں تبھی سمجھنا کہ اللہ البر ہے, اور جو ہے کچھ کمی بیشی ہو جائے تو پھر بھول جائیں رب العالمین کو اور اس طرح کے نازیبہ الفاظ کہیں نسأل اللہ السلامہ, یہ کسی طور پر بھی مناسب نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ البر ہے, تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا عظیم نام ہے. اس کی صفات دیکھیے آپ, یعنی ایک حدیث مبارکہ آتی ہے بطور فعل کے طور پر اس میں استعمال ہوا ہے, یہ صحیح بخاری میں ایک کتاب ہے کتاب الادب, کتاب الادب, اور اس حدیث کے جو راوی ہیں ایک تابعی ہیں, اوساط تابعین میں شمار ہوتا ہے ان کا, معبد ابن خالد القیسی اوساط تابعین میں سے ہیں. ان کے بارے میں حافظ مزی نے لکھا ہے رحمہ اللہ کے قلیل الحدیث, یہ ایک صحابی سے روایت کرتے ہیں اور وہ صحابی سے بھی زیادہ روایت نہیں ہے, بلکہ دو سطر سے زیادہ لکھا ہی نہیں ہے ان کے بارے میں ابو الحجاج المزی نے رحمہ اللہ. حارثہ ابن وہب الخزاعی رضی اللہ عنہ, ان کی زندگی سے متعلق زیادہ معلومات بھی نہیں مل سکی. یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, الا اخبرکم بے اہل الجنہ, کہ اہل جنت کون ہیں, کیا میں ان کے اوصاف سے تمہیں آگاہ نہ کر دوں. صحابہ نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول, ضرور آپ ہمیں آگاہ کیجیے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, کل ضعیف و متضاعف. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر ناتواں آدمی, کمزور آدمی دنیاوی اعتبار سے. بات یہ نہیں ہے کہ ایک مومن کا وصف یہ ہے کہ وہ معاشرے میں بالکل دبلا پتلا اور کمزور, وہ معنی نہیں ہے. المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف, مقصود وہ نہیں ہے, یعنی معاشرے میں اس کی زیادہ چلتی نہیں ہے, اثر رسوخ اس کی زیادہ رہتے نہیں ہیں, لوگوں سے کام نکالنا اس کے لیے جو ہے بظاہر ایک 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 دشوار نظر آتا ہے, یہ سب معنی اس کے. متضاعف متوازع. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لو اقسم علی اللہ لابرہ, اگر وہ اللہ کی قسم کھا لیتا ہے, دنیا میں اعتبار سے کمزور دکھنے میں لگے گا کہ اس کا کون ہے, یہ کس کے پاس جائے گا, یہ کس سے طلب کرے گا, اس کی بات کون سنے گا, اس کی طرف توجہ کون دے گا, لیکن لو اقسم علی اللہ, اللہ کا نام لے کے قسم کھا لے, یعنی اللہ سے مطالبہ کر دے اور اللہ کے سامنے اپنی بات رکھ دے اور یہ کہے کہ جو اللہ ضرور ایسے کرے گا, اس کا حسن ظن اتنا قوی ہوتا ہے اللہ رب العالمین پر کہ لأبرہ. فعل دیکھ رہے ہیں آپ البر سے, لأبرہ یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے ضرور پورا کر کے رکھے گا. لأبرہ اس کا کیا مطلب ہے, یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر کسی سے اس نے کسی کے سامنے کوئی باتیں رکھی اور تو اللہ رب العالمین یعنی اس کا دل پھیر دے گا سامنے والے کا اس کی طرف, اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا, لوگوں کے دلوں میں اس کے تعلق سے توجہ ڈال دے گا, لوگوں کے دلوں میں اس کے مسائل کو حل کرنے کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خیالات ڈال دے گا. لأبرہ, لأبرہ کا معنی کیا ہے, پانچویں صدی ہجری کے ایک عالم دین ہیں جو علمی دنیا میں الحمیدی کے نام سے معروف ہیں, الحمیدی کے نام سے معروف ہیں, محمد ابن فتوح ان کا نام ہے. یہ جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے جو الفاظ ہیں غریب الالفاظ, اس کو اگجا کیا, ایک تو انہوں نے جو ہے الجمع
माँ फिर सही बैना सही है अलजम बैना सही, वो भी काम किया उन्होंने। और एक और काम इन्होंने ये भी किया है कि तफसीर गरीबिन माफ़ी सहीहैन, उसको भी इन्होंने किया दो जिल्दों में, या गालिबा एक जिल्द में मुजल्लद। एक खातून जुबैदा नाम की हैं जिन्होंने इसकी तहकीक की हैं, शामिला में मेरे पास मौजूद है, मधु है किताब काहिरा वगैरह से। तो उसमें इन्होंने लिखा कि लअबर्रहु ऐ लअहानहु इलल बिर्र, अल्लाह ताला अलबिर नेकी की तरफ उसकी रहनुमाई कर देगा, मदद कर देगा, उसकी उसके लिए आसानियाँ पैदा कर देगा। बात वाज़ेह होगी आपको। अल्लाह जज़ाए खैर दे हाफिज़ इब्नुल क़य्यिम को रहमहुल्लाह, जो उनकी अनुनिया है जिसमें पूरा अहले सुन्ना को जो उन्होंने अशआर में ढाल दिया, 5,000 से ज़्यादा अशआर, अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना उसके सिफात भी उन्होंने लिखा है तरतीबवार। उन्होंने लिखा कि अलबिर, कहा कि वलबिर्रु फ़ी औसाफ़िही सुबहाना, वलबिर्रु माने देखिए कैसे बताया उन्होंने, वलबिर्रु फ़ी औसाफ़िही सुबहाना हुआ कसरत الخير والإحسان, هو الكثرة في الخير والإحسان, ऐसे इब्न القيم ने लिखा है रहमहुल्लाह अलबिर के माने में सिलसिले में। ये जो मैंने बात बताई थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस मुबारक की रोशनी में कि कुल ضعيف متضاعف لو أقسم على الله لأبرهم, ये तो अमूमी माने में बताई हैं अल्लाह के रसूल ने एक हदीस को। एक वाक़ा हुआ था अल्लाह के रसूल के ज़माने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मरूफ हदीस मुबारक है सही बुखारी में, तो इमाम बुखारी ने काफ़ी जगहों पर इस हदीस को लाए हैं। एक एक किताब है सही बुखारी की, किताबुस्सुलह, उसमें भी यह हदीस मौजूद है और भी जगहों पर है, लेकिन किताबुस्सुलह से मैंने इस हदीस को पढ़ा है। और यही हदीस मुबारक इमाम मुस्लिम ने भी रहमहुल्लाह अपनी सही मुस्लिम की किताबुल कसामा में लेकर आए हैं, वल मुहारिबीन। आप अली सलाम की एक सहाबी अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु, वो कहते हैं कि अर्रुबै बिन तो अन्नज़्र, उन्होंने एक लड़की के साथ कुछ मामला हो गया था, तो सामने का दांत टूट गया था उसका। अब उसके घर वालों ने कहा कि जो है मतलब तावान मांगने के लिए आया, कहा कि भाई हमको इसका हिसाब किताब देना है। जब क़ज़ी अल्लाह के रसूल के पास आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपने कहा कि अलकिसास, किसास तो ज़रूरी है, किताबुल्लाह में तो यही बात है। किताबुल्लाह से मुराद सिर्फ अल्लाह की किताब नहीं, शरीयत। तो आप अलैहिस्सलाम ने जब कहा कि जो है क़िसास होगा, यानी आप इनका भी दांत तोड़ा जाएगा, इनके जो भाई थे अनस इब्न अन्नज़्र, वो आए और आकर के कहा कि अल्लाह के रसूल इनका दांत तोड़ा जाएगा उस औरत के बदले में इनका, नहीं ऐसा नहीं होगा ऐसा। अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किताबुल्लाह में तो ऐसे ही है, मतलब शरीयत का मामला ही है। इनकी इस कहने की वजह से इनका ये जो दर्द था, ये अपने अपने बहन से मुतालिक एक नादानी हो गई थी, बहरहाल एक चूक हो गई थी, लेकिन उस बुनियाद पर अब एक एक, एक पूरी तदबीर के साथ अब इनका दर्द तोड़ा जाएगा क़िसास में। मतलब गोया कि इनके अंदरूनी जज्बात ये थे कि अल्लाह कोई हाल, कोई ऐसा रास्ता हमारे लिए जो मतलब खोल दे कि जिससे जो है मतलब कुछ नजात मिल जाए, कुछ आसानी हो जाए। अल्लाह ताला ने उनके दिल को फेर दिया, बजाय क़िसास लेने के, दांत वगैरह के तोड़ने से बजाय उन्होंने माफ़ी को तरजीह दी। कुछ पैसे लेकर के जाने की ये बात नहीं, माफ़ी को तरजीह दी उन्होंने। इस सूरत हाल को देख करके अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इन्ना मिन इबादिल्लाह, इन्ना मिन इबादिल्लाह मन लौ अक़सम अलल्लाहि लअबर्रहु, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के देखो कैसे बंदे होते हैं, मतलब क्या मुआशरे में देखो कोई हैसियत नहीं रहती देखने में उनको। ये बात एक वाकई के हद तक नहीं है, ये आज मेरे और आपके साथ भी हो सकता है बिज़्निल्लाह ताला, क्यों नहीं हो सकता। मेरा और आपका अंदरून दुरुस्त हो और अल्लाह से हमारे गहरे रवाबित हों, तो यकीनन इन्ना मिन इबादिल्लाह लौ अक़सम अलल्लाहि लअबर्रहु, अल्लाह ताला उसको लअआनहु अलल बिर, ये माना उसका। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला मतलब सामने वाले की कुछ जो है अंदर नेकियों में उमूर खैर में वसात पैदा कर देगा, आसानी पैदा कर देगा, जिससे उसका दिल खुश हो जाएगा वो दे देगा। अल अतूफ़ बे इबादी, अल्लुत्फ़ अल्लतीफ़, अल्लाह सुबहानहु व तआला निहायत आसानी के साथ, उम्दगी के साथ, जिससे एक वो उस बंदे का को खुशी मिल सकती है वो देगा रब्बुल आलमीन। हालांकि क़िसास जो था ना, वो तो हक़ था ना, वो तो हक़ था ना। अल्लाह सुबहानहु व तआला पर जुल्म की बात आएगी, ना अल्लाह की शरीयत पर जुल्म की बात आएगी, ना नबी के उस फरमान पर जुल्म की बात आएगी। आपने तोड़ा, आपका तोड़ा जा रहा है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन अल बर है, अल इत्तिसा फिल एहसान व ज़ियादा फिल फ़िअल खैर,
अल्लाह सुबहान व तआला एहसान में और उमूर खैर में मतलब ज़्यादा ज़्यादा चीज़ अता करता है। तो आप देखो अलबर जो लफ्ज़ है, जो कलिमा है, इसके अंदर कितनी वसात आती है। देखो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह सुबहान व तआला का जो नाम है अलबर या उसकी जो सिफत है उसके अंदर कितनी वसात है जो हमारे साथ अंजाम देता है। सिर्फ उस कलमे की वसात देखें आप। अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा में बयान फरमाया, लैसल बिर अन तुवल्लु वुजूहकुम क़िबल अल मशरिक़ वल मग़रिब वलाकिन्नल बिर, पढ़ते जाइए, मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर والملائكه والكتاب والنبيين وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب واقام الصلاه وآت الزكاه والموفون بعهدهم اذا عاهدوا والصابرين في الباساء والضراء وحين الباس اولئك الذين صدقوا واولئك هم المتقون। ये सूरह अल बकरा की आयत करीमा है, बिल्कुल वस्त में आती है, दरमियान में आती है, सूरह अल बकरा के बिल्कुल दरमियान में। लेकिन गौर करने की बात क्या है, इस आयत करीमा में कितनी नेकियां बताई गई, ईमानियात से लेकर के आम जो नेकियां हैं, इन सब को अल्लाह ने क्या कहा, वलाकिन अलबिर मन आमना बिल्ला। अलबिर ये है कि पूरी नेकियों के जितने हो सकते सब बता दी गई, वो है अलबिर एक कलमे के अंदर। वो साथ देख रहे हैं इस कलमे की आप, यानी अलबिर के अंदर की जो वसात देख रहे हैं, यानी पूरा निचोड़ करके एक लफ्ज में बदला गया है, वो है क्या, अलबिर। सुभान अल्लाह, ये बताना चाह रहा हूँ मैं आपको, ये कितना वसी कलिमा है। आप देखिए कि इसके अंदर की जो वसात है, अब उसको मैं बताना चाह रहा हूँ मैं आपको कि जो तकवा है ना, तकवा, उसको अल्लाह सुभान व तआला ने अलबिर से जोड़ के रखा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल बकरा में अभी जो आयत करीमा मैंने पढ़ी है उसके एक 10 आयतों के आसपास में देख सकते हैं आप, अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह ताला ने कि वलाकिन्नल बिर्रा मन इत्तका, वलाकिन्नल बिर्रा मन इत्तका। सूरतुल माईदा है, उसके आप दूसरी आयत करीमा देख लें, अल्लाह ताला ने फरमाया, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक्वा। दूसरी आयत करीमा का एक टुकड़ा है वो। सूरतुल मुजादला में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वतनाजौ बिल बिर्रि वत्तक्वा। यानी इसके ज़रिए से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ना कि अलबिर इस कलमे के अंदर कितनी वसात है, कितना वसी माना है। सही मुस्लिम में एक किताब आती है, किताबुल बिर्रि वस्सिलति वल आदाब, उसमें एक सहाबी रसूल हैं, अन्नवास इब्न अस्समान रज़ी अल्लाहु अन्हु, नवास इब्न अस्समान रज़ी अल्लाहु अन्हु, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अलबिर्रु हुस्नुल खुलुक। मारूफ हदीस करीमा है ना, अलबिर्रु हुस्नुल खुलुक। इससे आप अंदाज़ा लगाइए, अलबिर्रु हुस्नुल खुलुक, अलखुलुक यानी कितने वसी पैमाने पर है अलखुलुक, उसको अलबिर्रु हुस्नुल खुलुक, इसके अंदर का वसात जो वसात अल्लाह ने रखी इसके अंदर, वो आप देखो। उसकी तरफ मैं तवज्जो देना चाह रहा हूँ आप लोगों की। माँ बाप के साथ जो फरमा बरदारी होती है उसके लिए क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, बिर्रुल वालिदैन। अल्लाह ताला ने सूरह मरियम में बयान फरमाया, यहया अलैहिस्सलाम से मुतालिक, वबर्रम बिवालिदैह वलम यकुन जब्बारन आसिया, वलम यकुन जब्बारन आसिया। ये सूरह मरियम की आयत करीमा है। इसी सूरह मरियम में अल्लाह सुबहान व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम से मुतालिक कहा कि वबर्रम बिवालिदती वलम यजअलनी जब्बारन शकिया, क्योंकि उनके साथ उसने सलूक से उसने सलूक के मसले को लेकर अलबिर ये जो कलिमा है बहुत वसी, इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक जन्नत में जाने वाले शख्स को जिसके अंदर मुतअद्दिद खूबियाँ होती हैं, गुनागुन अच्छाइयाँ होती हैं, एक कलमे में अगर उसे बोलना चाहें तो अल्लाह ताला ने सूरह इन्फितार में बयान फरमाया, इन्नल अबरार लफी नईम व इन्नल फुज्जार लफी जहीम, अल अबरार व तवफ्फना मा अल अबरार। क्योंकि इसके अंदर इतना वसी माना है कि सारी खूबियाँ, सारी अच्छाइयाँ, सारी उमदगी उसके अंदर सुकड़ के आ जाती है।
तो ये कलिमात हमें बता रही हैं कि अल्लाह सुबहान व तआला का जो नाम है अलबर, ये अपने अंदर कितनी वसात रखता है। इसीलिए हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो जन्नत में ना एक जन्नत भेजा एक शख्स को, बल्कि उसको, उसकी बीवी को, उसके बच्चों को और जिस जिस को वो करीब देखना चाहता है उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन एक छत के नीचे एक कमरे में अल्लाह रब्बुल आलमीन रखता है, एक जगह रखता है रब्बुल आलमीन। तो अल्लाह सुबहान व तआला मतलब अलबर है, क्योंकि अल्लाह सुबहान व तआला ने ना कि सिर्फ अल्लाह ने उन्हें नजात दी है, ना ये कि जहन्नम से बचाया है, ना ये कि सिर्फ जन्नत में दाखिल किया है, बल्कि उनको मजीद खुशियां अता की हैं कि उनकी बीवी बच्चों को भी उसके साथ रखा है, उसके करीब रखा है, क्योंकि अल्लाह अलबर है। अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह। तो अल्लाह सुबहान व तआला अलबर है, अल्लाह ताला से यानी यानी एक तो दुआए मसअला जिसको कहते हैं, हम जो दुआ करते हैं यानी अल्लाह सुबहान व तआला से दुआ करते वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये नाम लेकर के दुआ करें कि ए अल्लाह तो हमारे साथ कुशादगी का मामला फरमा। क्यों? क्योंकि तो अलबर है। जैसे हम कहते हैं कि ए अल्लाह तो हमारी मगफरत फरमा, क्यों? तो अलगफ़ूर है। वैसे ए अल्लाह तो हमारे साथ कुशादगी का मामला फरमा, ए अल्लाह तो हमारे साथ यानी आसानी का मामला फरमा, लुत्फ का मामला फरमा। क्यों? क्योंकि तो अलबर है। अल्लाह सुबहान व तआला से ऐसे दुआ करना चाहिए। और दुआए इबादत का मतलब ये होता है कि हम भी उमूर खैर में ख़ुद के अंदर भी आसानी पैदा करें, लोगों के लिए भी आसानी का मामला ढूंढ के दें। ऐसे नहीं कि लोगों को जकड़ के रखें, तंगी करें और ज़हनी तौर पर सामने वाले को जो है मतलब परेशान करें, नहीं, बल्कि एक मोमिन के दिल में सुरूर का इदखाल, सुरूर को दाखिल करना, ये हमारे लिए बहुत अहम ज़रूरियात में से है, हमारे अच्छे अखलाक में से है। एक एक गैर मुस्लिम से मुतालिक हुई, एक जानवर से मुतालिक हुई, जो पानी की वजह से जो परेशान है उसको जो उतर करके कोई एक शख्स पानी पिला रहा है, अदखलहुल जन्ना, शकर अल्लाह लह अदखलहुल जन्ना, से बुखारी की रिवायत है, अल्लाह ने उसकी कदरदानी की और उसे जन्नत में दाखिल कर दिया। क्यों? इसने एक उसात पैदा की उसके लिए, आसानी पैदा की उसके लिए। तो बहसत एक मोमिन, एक मुसलमान, हमको हम दीगर मुसलमानों के लिए बल्कि पूरी इंसानियत के लिए हमारा दायरा बढ़ना चाहिए और जो है मतलब जहाँ तक उसे वसात देनी चाहिए, वसात का गलत मफहूम नहीं होना चाहिए। शरीयत ने जहाँ हद लगा दी है और उसको वसात के माने में फैला के कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो शरीयत ने जो वसात रखी है उस वसात का पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए और उस हिसाब से लोगों के लिए वसात देनी चाहिए। ये एक बात थी अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक अजीम नाम अलबर के तआरुफ़ से मुतालिक। मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें उसके अस्माए हुस्ना, उसके सिफ़ात उलिया को पढ़ने और उसे अपनी ज़िंदगी में लाने और उस अपनी बंदगी में उसको लाने के अल्लाह ताला हमें सआदत नसीब फरमाए। आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।